ये 5 Amazon किचन फाइंड्स आपके घर में काफी काम आएंगे। पॉप आइस मोल्ड, इसको बस खींचना है और इसमें से बर्फ बिना टच किए निकल जाएगा। इस गैजेट से आप कोई भी साइज के जार खोल सकते हैं, बॉटल हो या सोडा कैन। ये एक पेंगुइन एग होल्डर है। बॉईल करते वक्त जो अंडे खराब हो जाते हैं उससे ये बचाता है। ये एक एडजस्टेबल मेजरिंग स्पून है, इसमें 9 मेजरमेंट प्रिंटेड है। खाना बनाने में या बच्चे को कुछ देने के लिए परफेक्ट है। ये सोडा फिज सेवर है, जिससे आप बिना फिज निकले कोल्ड ड्रिंक्स देर तक पी सकते हैं। पर्सनली मुझे कुछ खास नहीं लगा, बट आप जरूर ट्राई कर सकते हो। तो शेयर कर दो उसे जिसे इसकी जरूरत पड़ सकती है, और प्रोडक्ट लिंक के लिए चेक लिंक इन बायो। और अगर इस तरह की इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट चाहिए तो फॉलो करना ना भूलो द जुगाड़।